हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल में आप सबका। जैसा कि आप जानते हैं BHU जूनियर क्लर्क में हम लोग का टाइपिंग देना है। तो आप लोग टाइपिंग कहाँ से दे सकते हैं, कैसे दे सकते हैं, एग्जैक्ट आपको मैं बताऊंगा। आपको क्रोम खोल लेना है पहले, उसके बाद टाइपिंग नेक्सस करके एक वेबसाइट है, उस पर आपको सर्च करना है, ये वाला फर्स्ट। ठीक है, उस पर जाना है आपको। इसमें इसमें अगर मैंने तो इसमें बाई कर लिया है। इसमें एक आप जैसे यहाँ पे जाइएगा, एक फ्री टाइपिंग का भी होता है। इसमें एग्ज़ाम देखिए, एग्ज़ाम लाइव टेस्ट सब कुछ का होता है। यहाँ प्राइसिंग आपको पता चल जाएगा। एग्ज़ाम में कौन कौन सा एग्ज़ाम है, बहुत सारे एग्ज़ाम है। एम्स का है, आंध्र प्रदेश एयरफोर्स, इलाहाबाद हाई कोर्ट, BHU आर्मी, सबका मतलब इसमें है। बिहार SSC है ना। इसमें मतलब बहुत सारे का सबका आपको टाइपिंग करने के लिए मिल जाएगा। तो बट हम लोग का BHU का करना है, तो BHU का यहाँ पे इंटर करना है। ठीक है, यहाँ पे जूनियर क्लर्क का 10 मिनट का टाइपिंग होता है। ठीक है, आप कोई सा भी चूज कर लीजिए इसमें से, जैसे हाउ टू भी, कोई भी, मतलब बहुत सारे टॉपिक है। मान लिया मैंने ये चूज कर लिया। आपको यहीं पे सब कुछ, आपको यहाँ से सब कुछ करने, जैसे देखिए इंटरफेस कॉन्फ़िगरेशन है। ठीक है, यहाँ पे 10 मिनट का टाइम होता है। इंग्लिश लैंग्वेज है, आप चाहें तो हिंदी भी कर सकते हैं। और ख़रीदते टाइम हिंदी टाइपिंग, यहाँ पे हिंदी टाइपिंग है। ठीक है, यहाँ से भी आ सकता है। ठीक है, यहाँ से आप लोग देखिए, यहाँ पे बैक स्पेस का भी अगर ऑफ कीजिएगा तो बैक स्पेस आपको नहीं देना पड़ेगा। यहाँ पे ऑलरेडी ऑन है। और यहाँ पे लाइव, जैसे हम लोग BHU में दिया था हमने पिछली बार, तो उसमें हाईलाइटेड वर्ड था। यहाँ से आप ए ऑन करोगे तो वर्ड हाईलाइट हो जाएगा। ठीक है, और उसके बाद इनिशियलाइज असाइनमेंट यहाँ पे कीजिएगा तो आपका स्टार्ट हो जाएगा एग्ज़ाम। जैसे वहाँ पे था एक कि छोटे रो में, इतना ही रो में था, इतना में आपको लिखना था, बट यहाँ थोड़ा सा बड़ा है। ठीक है, और आप यहाँ से अगर चाहते हो कि जो फॉन्ट है वो बड़ा छोटा करना है, तो यहाँ पे कॉर्नर में प्लस माइनस का साइन दिया हुआ है। प्लस कीजिएगा तो बड़ा हो जाएगा, माइनस कीजिएगा तो छोटा हो जाएगा। ठीक है, आपको टाइप करने के लिए सीधे यहाँ जाना होगा। ठीक है, हम लोग टाइप करते हैं, टाइप करके बताता हूँ आपको। जैसे रेडी, HON होम, ठीक है, मैंने इतना लिखा। अब मैं गलत लिख रहा हूँ। ठीक है, LTER। ठीक है, मैंने फुल स्टॉप दिया। ठीक है, अब आगे मैं सही भी लिखूँगा तो भी गलत में ही आएगा। मैं लिख रहा हूँ, मतलब जब तक आप पीछे वाला सही नहीं लिखोगे, आप आगे का गलती होता ही रहेगा। ठीक है, यही है। पिछली बार सबका एग्ज़ाम में यही हुआ होगा। लोग बोल रहे हैं कि कुछ वहाँ से दिक्कत है। नहीं भाई, आप एक गलत कर दिए हो तो आगे गलत होता रहे, जब तक पीछे वाला आप सुधार नहीं दोगे। ठीक है, तो मैं देखिए, अगर मैं पीछे वाला सुधारता हूँ, CLU.A, ठीक है, तो अब देखो, अब सब सही होते जा रहा है। यहाँ से फिर मैंने एक गलत लिखा। ठीक है, उसके बाद THIN का थिंग, ABOUT अबाउट, कुछ भी लिखूँगा, सही भी लिखूँगा तो गलत होगा, क्योंकि मैंने वहाँ गलत गलत लिखा। वहाँ से जब तक वो नहीं सुधरेगा तब तक वो आगे का सही नहीं होगा। सब लोग बोल रहे थे कि टाइपिंग का जो वेबसाइट है उसमें दिक्कत है, टाइपिंग अच्छा से नहीं हुआ। भाई कुछ नहीं था, आप लोग उस टाइम इंटर दबाना था, वो करने के लिए इंटर दबाना था आप लोग को, पैराग्राफ चेंज करने के लिए। ठीक है, मैं पूरा करके दिखाता हूँ आपको। ठीक है, कैसे होता है। तो मैंने फिनिश कर दिया 10 मिनट का टाइम, मेरा स्पीड आया है, यहाँ पे स्पीड दिखाता है। ठीक है, एक्यूरेसी 100, क्वालिफाइड, यहाँ पे आपको सब कुछ दिखाएगा, कितना अपने वर्ड टाइप किया है, कितना ये सब। ठीक है, मैंने बहुत दिन से मतलब छोड़ रखा था टाइपिंग, जिस दिन के बाद दिया था एग्ज़ाम 30 तारीख को, उसके बाद मैंने आज कल से स्टार्ट किया था। बैक स्पेस बहुत ज़्यादा यूज़ किया, 209 टाइम्स। ये
नहीं, इतना ज़्यादा नहीं करना चाहिए था, ठीक है। फिर भी 30 खोजता, 35 मांग 35 है इसका रिक्वायरमेंट, ठीक है। मेरा आया 42। तो आप कोई भी यहाँ पे दिखाता है, आप कोई भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। आप मैं दूसरा दिखा देता हूँ, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैंने वो गलत के बारे में बताया था, ठीक है। हाईलाइट करने का, नहीं हाईलाइट कीजिएगा तो ऐसे ही बिना हाईलाइटेड का आएगा, ठीक है। हाईलाइट कीजिएगा यहाँ से, कोई भी पैसेज लिखकर यहाँ पे हाईलाइट करना होगा, तब एग्ज़ाम जैसा आएगा आपका हाईलाइटेड। वही है, अगर आप एक भी गलत कर दोगे और उसके बाद आगे सही करना चाहोगे तो सही नहीं होगा, सब गलत होता है। आप सही भी लिखोगे तो गलत ही आएगा वो, ठीक है। और हाँ, और इसमें पैराग्राफ का चेंज तो नहीं था, बट एग्ज़ाम में था पैराग्राफ चेंज करने का। तो पैराग्राफ चेंज करने के लिए आपको इंटर दबाना होगा, तो पैराग्राफ चेंज होगा। अदरवाइज अगर पैराग्राफ नहीं दबाओगे, लिखते जाओगे तो वही गलत होता जाएगा। वही हुआ था पिछली बार सबके साथ, मेरे को लग रहा है जैसा, ठीक है। तो आप यहाँ से ख़रीद सकते हो, प्राइसिंग ज़्यादा नहीं है। 7 दिन का 29 रुपया, 1 मंथ का 59 रुपया, ठीक है। ऐसे आपको जो मन करे वो ख़रीद सकते हो। अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम टाइपिंग से रिलेटेड है तो आप कमेंट कर सकते हो। और मैं अपना टेलीग्राम का चैनल बनाऊंगा अभी, तो उसका लिंक भी डाल दूंगा। कुछ भी प्रॉब्लम हो आपको तो वहाँ से पूछ सकते हो। और कुछ भी जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, सब जानकारी आपको मिलेगी टू द पॉइंट। ओके, थैंक यू।